Realme device कॉल रिकॉर्डिंग टाइम अनाउंसमेंट प्रॉब्लम। सो दोस्तों, अगर आपके पास Realme का Realme 7i 7 या फिर C20 जो भी Realme की तरफ से नया लॉन्च हो रहा है, उन सारा फ़ोन में से कोई भी एक फ़ोन है, तो उस फ़ोन के अंदर आपको जो है एक कॉल रिकॉर्डिंग टाइम अनाउंसमेंट प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रहा है। जैसा कि मान लीजिए आप जो है अपने कोई एक फ्रेंड को कॉल कर रहे हो, तो कॉल करने के बाद कॉल तो ठीक ठाक हो रहा है। बहुत सारे लोगों का तो जो कॉल एप्लीकेशन है वो तो लैग कर रहा है। तो उन लोगों को मैं बोलना चाहता हूँ कि आप जो है सिंपली से प्ले स्टोर में जाइए और ऐप को अपडेट कर लीजिए, वो ठीक हो जाएगा। लेकिन जिस लोगों का प्रॉब्लम ये है कि जो मैं बोल रहा था, कॉल रिकॉर्डिंग करने के बाद आप जब भी कॉल जो रिकॉर्डिंग होना स्टार्ट हो जाता है, जब भी आप इनेबल करते हो ऑप्शन को, उसके बाद से एक फीमेल का वॉइस से अनाउंसमेंट होता है। लाइक जैसे जो है गूगल जो असिस्टेंट होता है उस तरीके का कुछ, तो वो वॉइस हो जाने के बाद उसके बाद रिकॉर्डिंग होना स्टार्ट हो रहा है। और इससे प्रॉब्लम ये हो रहा है, दूसरी तरफ से जो बंदा बात कर रहा है या फिर जिसको भी आप कॉल कर रहे हो आपका फ्रेंड को, तो वो फ्रेंड को वो जो आप अनाउंसमेंट हो रहा है वो उसको सुनाई दे रहा है या फिर उसको सुनाई पड़ जा रहा है। इसके कारण से वो कॉल को कट कर दे रहा है या फिर जो है कॉल को एंड कर दे रहा है। आप चाहते हो कि आप कॉल रिकॉर्डिंग करो, ठीक है, आप हो सकते हैं आपको कुछ ज़रूरत हो या फिर आप कुछ पर्सनल कुछ करना चाहते हो, तो हो सकता है कि आपका जो है कुछ ज़रूरत हो लेकिन उसको जो है मालूम ना पड़े आप कॉल रिकॉर्डिंग कर रहे हो, वो जो साउंड आ रहा है वो ना आए। अगर आप पहले की डिवाइस में देखोगे, रियलमी की डिवाइस या फिर जो अदर्स डिवाइस है उन डिवाइस में देखोगे, तो ये प्रॉब्लम नहीं था। नया जो लॉन्च हो रहा है रियलमी की तरफ से, इन सारी डिवाइस के अंदर ये प्रॉब्लम आपको देखने के लिए मिल रहा है। तो मैंने जो है यहाँ पर कस्टमर केयर से मैंने बातचीत की इस टॉपिक पे ऊपर कि ये प्रॉब्लम का कोई सॉल्यूशन है या फिर नहीं, तो वो चीज़ आपके साथ मैं इस वीडियो के अंदर शेयर करने वाला हूँ। साथ ही इस प्रॉब्लम को, ये प्रॉब्लम ठीक होगा या फिर नहीं, तो सारे कुछ बोलने वाला हूँ। वीडियो को देखते रहिए। आगे बढ़ने से पहले मेरा नाम आप जान लीजिए, मेरा नाम है गोपी। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले आप जो है इसका रीज़न जानिए, तो मैं आपको कुछ प्रूफ देता हूँ। जैसा कि आप मेरा यहाँ पर Realme 6 Pro डिवाइस के अंदर जो कॉलर आइकॉन देख सकते हैं, जो ग्रीन कलर का यहाँ पर, और अगर आप नया डिवाइस के अंदर देखोगे, जैसा कि मेरे पास Realme का Realme C20 डिवाइस है, तो इस डिवाइस के अंदर आपको जो है एक ब्लू कलर का आइकॉन देखने के लिए मिल रहा है। अब आप कहोगे कि कलर से क्या होगा। कलर में दोस्तों डिफरेंट ये है कि आप अगर जो Realme 6 Pro डिवाइस है इसके अंदर देखोगे ग्रीन कलर का, तो ये ऑफिशियल जो Realme की तरफ से दिया हुआ ऐप है। और ये जो ब्लू कलर का ऐप है Realme C20 के अंदर जो मैं दिखा रहा हूँ, ये ऐप जो है गूगल की तरफ से बनाया हुआ ऐप है। Realme वालों के साथ गूगल ने कुछ कॉम्बिनेशन करके गूगल का जो ऐप है, सिर्फ कॉल ऐप नहीं, साथ में मैसेज जो ऐप है, उस ऐप को, मैसेज और कॉल, इन दोनों ऐप को जो है Realme की न्यू डिवाइस के अंदर आपको देखने के लिए मिल रहा है। और ये जो कॉल वाला एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन के अंदर आपको और भी बहुत सारा बग जो है मिल जाता है, अभी तक भी फिक्स नहीं हुआ है। तो मैंने जो है कस्टमर केयर से बातचीत की इस टॉपिक के बारे में, तो उन्होंने मुझे बताया कि ये इसका एक सॉल्यूशन ये है कि आप जो Realme को टैग कर सकते हो इसके बारे में। तो मैंने सोचा मैं टैग करूंगा, लेकिन मैं अगर अकेले ही टैग करता हूँ तो इतना जो है Realme का कोई भी कुछ भी नहीं चाहता होगा। लेकिन मेरे पास अगर ज़्यादा ऑडियंस होगा तो उन लोगों को लगेगा कि हाँ ठीक है, इसके बारे में कुछ देखना चाहिए। उन लोगों का जो है एक देखेगा, ये जो टॉपिक है इसके बारे में वो लोग देखेंगे और फिर उसका सॉल्यूशन हो सकता है कि कर दे। तो आपको सिंपली से अगर इसको ठीक करना है तो मेरे को थोड़ा सा सपोर्ट करना है। मेरे को सपोर्ट नहीं, आपका इसमें भलाई है। वो ये है कि आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए। मेरा इंस्टाग्राम यूज़र नेम है techgopi28। तो जब भी मेरा जो ज़्यादा फॉलोअर हो जाएगा, बहुत ज़्यादा फॉलोअर तो नहीं लेकिन ज़्यादा कुछ फॉलोअर अगर हो जाएगा, तो उस फॉलोअर से मैं जो है एक पोस्ट करूँगा और उसको टैग करने के लिए आपको फिर से जो है उसको शेयर करना है, ठीक है। जितना आप शेयर करोगे उससे जो है Realme वालों को ये फ़र्क पड़ेगा कि इस टॉपिक पे ऊपर कुछ देखना चाहिए या फिर जो है इस चीज़ को लेकर वो जो है देखेंगे Realme की तरफ से। तो ये चीज़ आपको करना है। और अभी तक भी इसका कोई भी सॉल्यूशन नहीं आया है। बहुत सारे यूट्यूबर वीडियो आपने देखे होंगे, लेकिन इसका सच में कोई भी सॉल्यूशन नहीं है, यही तो सच बात है। और अगर इससे रिलेटेड यानी कि फ्यूचर में कोई भी इसके रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन आता है या फिर ये चीज़ ठीक हो जाता है, तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करके रख लीजिए, साथ ही बेल आइकन को दबा लीजिए, ऑल पे सेलेक्ट कर दीजिए, ताकि इससे ये होगा कि इस रिलेटेड अगर कोई भी इंफॉर्मेशन आता है तो मैं वीडियो बनाकर आपसे शेयर कर दूंगा। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।